लाइफ जैसे पबजी, हम खेले जैसे मर्जी, लूटे हम दुनिया फिर भी दिल से नहीं फर्जी। जिंदगी भी तो एक खेल है, सही से नहीं खेलोगे तो नॉक आउट हो जाओगे। अपनी लाइफ का रिमोट अपने हाथ में रखो, ये ऐसा ना हो कोई और बटन दबाता रहे। कुछ बातों को सही से समझना, इस खेल को सही से परखना, क्या बताया क्या सिखाया बिन मतलब क्यों ना भटकना, बढ़ते रहे आगे पीछे ना हटना, पीछे हटा तो आ रहा प्ले जोन। इस बात को जहन में रख के पालेगा तू कोई भी सपना, साथ में टीम जो लेके चलेगा, चौड़ा रहेगा तेरा कलेजा, सबका एक है टारगेट तो साथ में सबके तू भी बढ़े जा, मिलेगा तेरे को कवर, ए खोदेगा सबकी कबर, साथ में बढ़ोगे आगे तो फिर RIP स्ट्रगल। किसी में न दम जो हमको रोक ले, निशाना लगाए जैसे एटेक्स स्कोप है, आएगा कोई हमारे रास्ते में तो उसको उड़ाए, उसकी तो मौत है। खेल के जीत ले जिंदगी की सीख ले।